अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं सब। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू आवर चैनल। आज मैं आप लोगों के साथ एक बहुत ही अमेजिंग वीडियो शेयर करने वाली हूँ। जैसा कि आपको पता है कि मौसम चेंज हो रहा है और हर किसी को नज़ला ज़ुकाम और खांसी हो रही है और गले में खराश हो रही है। मौसम की वजह से जो है, मौसम में तब्दीली की वजह से बहुत ज़्यादा बीमारियाँ फैल रही हैं। तो इसके लिए मैं एक रेमेडी लेके आई हूँ जो कि आपकी ना सिर्फ़ आपकी खांसी को ख़त्म करेंगी, बल्कि आपकी सेहत के लिए भी बहुत अच्छा है। तो चलें वीडियो को आगाज़ करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक कर दें, शेयर कर दें और सब्सक्राइब कर दें। तो यहाँ पे मैंने एक केवा बनाने के लिए सबसे पहले मैंने लिया है लहसुन, 3 से 4 जवे लिए हैं लहसुन के। 1 इंच का टुकड़ा अदरक का लिया है, उसको पील ऑफ करके हम जो है डाल देंगे छोटे पीसेस में कन्वर्ट करके। और 2 गिलास मैंने पानी इसमें ऐड किया है। अदरक और लहसुन खांसी ज़ुकाम के लिए बहुत ही अच्छी हैं। थर्ड जो इंग्रेडिएंट लूँगी वो मैं यहाँ पे हल्दी लूँगी। कोशिश करें कि आंबा हल्दी लें, ये जो किचन वाली हल्दी होती है वो नहीं लें। और अगर आपके पास जो है पाउडर फॉर्म में नहीं है तो इसको साबुत भी आप ऐड कर सकते हैं। थर्ड मैंने और इंग्रेडिएंट जो ऐड किए हैं वो है दालचीनी और सब्ज़ चाय। सारे इंग्रेडिएंट को डाल के जो है हम पानी को बॉयल होने तक रख देंगे। तकरीबन 5 से 6 मिनट तक बॉयल करेंगे। इतना बॉयल करेंगे कि जो हमारे 2 गिलास पानी है वो 1 गिलास पानी का रह जाए। अब हमारे पास रेडी है हमारा ड्रिंक, जो कि हमारी खांसी को दूर करेगा, हमारे गले की खराश को ख़त्म करेगा, इसके अलावा नज़ला ज़ुकाम को भी ख़त्म करेगा। तो इसमें जो लास्ट में इंग्रेडिएंट हम लोगों ने ऐड करना है वो है शहद। आप शहद या फिर लेमन भी यूज़ कर सकते हैं। जिनको लेमन से एलर्जी नहीं है वो लेमन ऐड करें, और जो जिनको एलर्जी है वो इसकी जगह शहद ऐड कर सकते हैं। और ये स्ट्रेन करके आप जो है शहद मिला के आप पी लें। और ये दिन में आपने जो है 2 दफ़ा पीना है, एक सुबह निहार मुँह और एक रात को सोने से पहले पीना है। इससे आपकी जो है खांसी ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि आजकल बहुत ही खांसी का इशू आ रहा है मौसम की तब्दीली की वजह से। तो आप इसको इस्तेमाल करें, इसके इस्तेमाल से आपकी सारी बीमारियां ख़त्म हो जाएंगी। उम्मीद है आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर हमारी वीडियो पसंद आई है तो हमारे चैनल को लाइक कर दें, शेयर कर दें और सब्सक्राइब कर दें। और बेल आइकन के बटन को दबाना मत भूलिए, ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अल्लाह हाफिज़। क्या मांग रहे हो उससे पूछो, क्या चाहिए पूछो उससे, वैसे ही पूछो।